सुपर बाइक्स तो आपने बहुत देखी होंगी, लेकिन आज ऑटो एक्सपो में हम आपको दिखा रहे हैं देश की पहली इलेक्ट्रिक सुपर बाइक। एमफ्लेक्स के पवेलियन में इस वक्त हम मौजूद है। 25 युवाओं की स्टार्टअप वेंचर है ये, और इन्होंने एक डिजाइन किया है बहुत ही खूबसूरत। आप देख सकते हैं ये इलेक्ट्रिक सुपर बाइक है जिसमें आप बैटरी के जरिए करीब 200 किलोमीटर तक लगातार चल सकते हैं। करीब 1 घंटे आपको चार्ज करना होगा, और इसका चार्जिंग पॉइंट भी मैं चाहूंगी कि हम आपको दिखाएं कि किस तरह का चार्जिंग पॉइंट है। और इस चार्जिंग पॉइंट के जरिए आप अपनी गाड़ी को करीब 1 घंटे में इतना फुल कर सकते हैं कि 200 किलोमीटर तक आप नॉर्मली चल सके। सबसे पहले जो टीम यहाँ पर है उनसे बात करेंगे कि क्या दिमाग में था ये इलेक्ट्रिक सुपर बाइक बनाने के पीछे। मन में हमेशा से इच्छा थी कि कुछ ऐसा किया जाए जो किसी ने ना किया हो पहले इंडिया के अंदर। और इलेक्ट्रिक व्हीकल फ्यूचर की चीज़ है, हम सब जानते हैं, बट आप देखेंगे कि नॉर्मली डेवलपमेंट बहुत लो एंड पे हो रही। तो पूरी टीम की इच्छा थी कि एक ऐसे लेवल की चीज़ पेश की जाए कि द एंटायर वर्ल्ड, पूरी दुनिया आकर देखे कि इंडिया में भी ये सब। यूएसपी क्या है इस बाइक? सबसे खासियत है इसकी जो परफॉर्मेंस है, वो किसी भी एक इंटरनल कंबशन इंजन को चैलेंज करती है। 0 से 100 सिर्फ 3 सेकंड में ये बाइक जा सकती है, एंड 200 किलोमीटर की रेंज है। जो आप नॉर्मली देखेंगे लोग रेंज को लेके बहुत एप्रीहेंसिव रहते हैं कि मैं घर से निकलूं कहीं चार्ज ना करना पड़े, पर 200 किलोमीटर का मतलब है 1 हफ्ते तक नॉर्मली चार्ज नहीं करना पड़ेगा। अच्छा, इसके लिए कोई स्पेसिफिक चार्जिंग पॉइंट की जरूरत है या फिर किसी भी नॉर्मल चार्जिंग से हो जाएगा? बढ़िया बात यह है कि जो हमने इसका सर्किट बनाया है वो इंडियन सिस्टम को देखते हुए और यूएस सिस्टम को देखते हुए बनाया है। एक नॉर्मल आपके घर के चार्जर के अंदर इसको आप लगा सकते हैं। 3 घंटे में 15 एम्पियर के चार्जर से पूरा 1 हफ्ते का चार्ज हो जाएगा। और अगर आप 5